बोला था ना आप लोग को वाइब दिलाऊंगा। देखो भाई ये वाइब गणेश चतुर्थी की ये वाइब। और यहाँ पे भी है बप्पा। बस यहाँ पे पुलिस मामा ना हो। देखो भाई पूरा डीजे वीजे लगा के रखा है इधर, पटाखा वटाखा सब फोड़ के रखा है। ये देखो भाई ये देखो भाई क्या वाइब है यार। रेडी हो जाओ फाइनली। ओ भाई ये सुन लो पहले जाने से पहले। ओ भाई तो आगे से बुलेट वाले अंकल जा रहे हैं, तो अपन बस भाई भाई लोग यार बातें कम होगी और बस नाइट राइड होगी। और एक बात बता देता हूँ आप लोग को भाई कि इस वीडियो में मेरा आवाज़ कैसा आ रहा है क्या आ रहा है मुझे कुछ पता नहीं है। कितना साउंड कैप्चर कर रहा है ये भी मेरे को पता नहीं, कर रहा है या कर भी नहीं रहा है ये भी मुझे पता नहीं। क्योंकि भाई जो अपना माइक है, माइक के ऊपर का जो कुशन रहता है वो निकल के गिर गया, मैंने अभी नोटिस किया जस्ट। सो संभाल लो भाई लोग, बस आप लोग नाइट राइड एंजॉय कर लेना। तो बाकी बातें कम होगी और तब भाई भरी राइड रहेगी। तो देखो शुरुआत हो गई यहीं से। भाई साहब नाइट में दिखता नहीं और मैं नाइट राइड कर रहा हूँ यार। तो कान में हेडफोन डाल लो और बस यही एंजॉय करो। मेरे को लिटरली कुछ दिख नहीं रहा यार। ऊपर से हाईवे पे लाइट्स भी नहीं है और इन जैसे गधे रहते हैं ना। नो ब्रेक्स अंकल, पट्टा के देखो यार। हाँ बाइक पटाखे मार दिए भाई। मैं बस भगाए जा रहा हूँ। अगर बिना टेल लाइट वाला कोई बंदा दिख गया तो उड़ गया भाई मेरे साथ से आज। और भैंचोद क्या था ये भाई साहब, मतलब बंदे ने सीधा इंडिकेटर दिया नहीं कुछ नहीं, सीधा घुस गया। माँ कसम बे साला ऐसे से सीन होते रहते ना भाई। मेरे को भी बस इतना ही कहना है भाई, आप लोग यार 4 व्हीलर चला रहे हो कहीं भी जाओ, हमको उससे कुछ मतलब नहीं। बस आप लोग यार एक बात ये आप ध्यान में रखना कि भाई इंडिकेटर दे दो यार, ताकि दूर से ही समझ जाए। अंदर में वैसे भी दिखता नहीं यार कुछ। ऊपर से हाईवे पे लाइट भी नहीं है, साइड में देख सकते हो यार कितनी कम लाइट है, वो भी कहीं कहीं तो है। और भाई लोग यार सॉरी। और भाई लोग यार आजकल वीडियोस आ भी रहे, वीक में एटलीस्ट 3 वीडियोस तो डाल रहा हूँ मैं। तो
यही कंसिस्टेंसी मेंटेन करने भाई। वीक में एटलीस्ट 3 वीडियोस तो डालने ही डालने मेरे को, कुछ भी करके। थोड़ा सा इनएक्टिव हो गया था, बहुत सारे रीज़न रहते भाई, बहुत सारे रीज़न रहते जो हम बता नहीं सकते, लेकिन रहते भाई। तो उसके वजह से वीडियोस नहीं आ पा रही थी। लेकिन भाई आपसे यार वीडियोस आएंगे, वीक में 3 वीडियो तो आएंगे आएंगे कुछ भी करके यार। और अब भाई मैं बस बोल नहीं रहा, मैं आपसे रेगुलर होने का ट्राई कर रहा हूँ भाई। बहुत बहुत हो गया यार, बहुत ज़्यादा ऐसा लगने लगा था कि भाई यार मैं मतलब कंटेंट क्रिएटर हूँ भी या नहीं, ऐसा हो गया था भाई मेरे लिए। वीडियोज़ ही नहीं डाल रहा था। तो सारी प्रॉब्लम जो है वो छोड़ो भाई, प्रॉब्लम लेके बैठे तो आगे कब बढ़ेंगे यार। जो सोच के स्टार्ट किया था वो तो करना ही पड़ेगा ना भाई। मिडिल क्लास बंदों के लिए यही रहता है भाई, अगर कुछ नहीं किया ना तो आगे कुछ नहीं भाई। तो करना तो पड़ेगा ही भाई। बहुत ज़्यादा ज्ञान की बातें हो गई। एक तो लाइट आती है ना इस पे तो सीधा रिफ्लेक्ट होते हैं, इतना गंदा दिखता है ना, आगे का कुछ दिखता भी नहीं भाई वाइजर में। फिर भी ये ट्रांसपेरेंट वाइजर है। तो आज है भाई गणेश चतुर्थी। तो सबसे पहले तो आप सभी को यार हैप्पी गणेश चतुर्थी। आवाज क्या गूंज रहा है, क्या पटाखे मार रही है भाई। मज़ा आ रहा है, मज़ा मज़ा भाई, बहुत मज़ा आ रहा है। तो मैं आगे से दिखाऊंगा आप लोग को भाई एकदम फुल गणेश चतुर्थी की वाइब आप लोग को दिलाऊंगा। मैं नहीं दिलाया था फिर बोलना यार, क्योंकि यार अंदर इतना ज़्यादा बढ़िया मतलब डेकोरेशन वगैरह किया है। एक एक जगह जाके तो नहीं दिखाऊंगा, लेकिन जो भी रास्ते में घर जाते वक्त जितने भी सारे दिखेंगे, मतलब जितना भी सारा कुछ दिखेगा मैं सब दिखाऊंगा आप लोग को। तो मेरे को कॉल आ रहा है, लेकिन पता नहीं, आप घर जाके उठाऊंगा, देखूंगा किसका कॉल है। क्योंकि यार वीडियो के बीच में कॉल, हाँ यार मज़ा किरकिरा हो जाता है। यहाँ से लेना है अपने को राइट, क्योंकि आई एम ऑलवेज राइट। वो कितना सही है कितना गलत है आपको पता ही है भाई। तो देखो यहाँ से स्टार्ट हो गया ये पुल है, इसलिए तो थोड़ा ट्रैफिक कम हुआ है यार, नहीं तो इतना गंदा ट्रैफिक रहता था पूछो मत। क्या आवाज़ गूंज रहा है यार, आप लोग आए हो यार, आप लोग का आवाज़ आ ही रहा होगा यार, क्योंकि इसके ऊपर का बस कुशन गायब है, पूरा माइक मिसिंग है। नहीं माइक तो है उसके जगह पे। तो सच में क्या बोल रहा हूँ भाई, बस ये होप करता हूँ कि आप लोग को आवाज़ आ रही हो, क्योंकि क्या ही चिल्ला रही है यार, क्या ही चिल्ला रही है। देखो भाई आप लाइटिंग देखो, यहाँ से डेकोरेशन देखो। मैंने बोला था ना आप लोग को वाइब दिलाऊंगा। देखो भाई ये वाइब गणेश चतुर्थी की, ये वाइब। और यहाँ पे भी है बप्पा। बस यहाँ पे पुलिस मामा ना हो। देखो भाई पूरा डीजे वीजे लगा के रखा है, इधर पटाखा वटाखा सब फोड़ के रखा है। मज़ा आ गया एकदम देख के भाई। ऐसे यार सच में भाई गणेश चतुर्थी में इतना मज़ा आता है ना, वो ज़्यादा भाई बाकी के कोई फेस्टिवल में नहीं आता, क्योंकि ये 10 दिन चलता है भाई फेस्टिवल। तो सोचो यार, यहाँ से आप लोग को लेफ्ट देखो, रिएक्शन देखो बंदे के एग्जॉस्ट पे। तो देखो भाई मुड़ के देखते हैं बंदे लोग। ओ भाई मेरे को बहुत मज़ा आता है इधर भगाने में। मैं हाईवे पे जितना नहीं भगाता उतना इधर भगाता हूँ यार। ये देखो भाई, ये देखो भाई क्या वाइब है यार। यही तो बोल रहा था मैं भाई, जहाँ देखो वहाँ पे मतलब एकदम सजा के रखा है पूरा। क्या लग रहा है एकदम लाइटिंग वगैरह हर एक, मतलब हर एक चौक में भाई गणपति बप्पा आ चुके हैं, पधार रही है फाइनली। देखो यार लाइटिंग देखो, यहाँ पे भी गणपति बप्पा है। तो
बस यार यहाँ से जस्ट आगे जाके मेरा घर आ गया। तो बस इतना ही था भाई वीडियो, ज़्यादा कुछ था नहीं इस वीडियो में। बहुत सही। तो यहाँ पे राइट जाके भाई बस वीडियो को एड कर दूंगा मैं, ज़्यादा कुछ था नहीं वीडियो में। तो घर तक राइट थी। और ये हमारे यहाँ के बापा गार्डन सा राजा। तो ये देखो, इनको देखो हम कर रहे हैं। छोटे बच्चे यार ढोल बजा रहे हैं, बहुत बढ़िया। देखो छोटे बच्चे छोटे बच्चों को भी रिएक्शन बहुत बढ़िया मिलता है बाइक पे यार, और एग्जॉस्ट पे। तो भाई लोग, आप लोग बता दो आप लोग को राइड कैसी लगी। ये पता नहीं यार ये गाड़ी किसकी है, क्या बोल भी नहीं सकता यार, लगा के रख देते हैं एक से कोई भी आके हमारे पार्किंग में, पता नहीं, बहुत छोड़ो। तो बस आप लोग बताओ आप लोग को राइड कैसी लगी। छोटी सी राइड थी, ज़्यादा बड़ी राइड थी नहीं। और देखो इसका डीबी कलर निकाल दिया फाइनली मैंने, बहुत ज़्यादा दिन हो गए थे। और रखा भी कहाँ पे, ओ भाई 1 सेकेंड के लिए मेरी तो भाई सच में बाहर निकल गई थी भाई। अब छोड़ो यार, मैं बोला डीबी किलर तो गया। तो इसको रख देते इसके जगह पे, और इस वीडियो को यही पे एंड करते।